फैक्ट्स अबाउट वुमेन। दोस्तों आपने कई बार ये तो सुना ही होगा कि किसी भी औरत को समझना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ रियल और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जिन्हें आप लोगों ने पहले कभी नहीं देखा होगा। नंबर 5, आम लड़की का बदन अल्कोहल को ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। दोस्तों ये माने या ना माने, अगर एक लड़की अल्कोहल लेती है तो जल्दी हेपेटाइटिस और साइरोसिस जैसी बीमारियों का शिकार हो जाएगी, क्योंकि एक लड़की की जिगर अल्कोहल को बर्दाश्त करने की सलाहियत ज़्यादा देर तक नहीं रखता, जिसकी वजह से उनके दिमाग पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, जिसकी वजह से वो अपनी दिमागी सलाहियत वीक हो सकती हैं। नंबर 4, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि लड़कियां अपने लिपस्टिक का 4 पाउंड अपने लाइफ टाइम में खाती हैं। जब लड़कियां लिपस्टिक बाय करती हैं और अपने लाइफ में उसको यूज़ करती हैं तो वो लिपस्टिक का एवरेज हिस्सा खानों के साथ, पानी के साथ खा जाती हैं। ये कंट्री और कल्चर पर डिपेंड करता है कि ये कितना हिस्सा खाएंगी। नंबर 3, ये रिस्क से नफरत करती हैं। दोस्तों आप कभी नोटिस किया होगा आपने कि लड़कियां रिस्क लेने से घबराती हैं। जब भी कोई रिस्क की बात आती है तो लड़कियां साइड पे हो जाती हैं। इसका एक साइंटिफिक रीज़न है। दिमाग में डिसीजन लेने वाला पार्ट लड़कों की निस्बत लड़कियों में बड़ा होता है और वो डिसीजन लेने में थोड़ी कमज़ोर होती हैं। फैक्ट नंबर 2, फेस रीडिंग। दोस्तों ये तो बात आपको माननी पड़ेगी कि लड़कियां फेस रीडिंग में बहुत ही अच्छी होती हैं। जब भी कोई मर्द झूठ बोल रहा होता है तो लड़कियां उसको बआसानी पकड़ सकती हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना।